सारे बिल्कुल स्लिप है, बिल्कुल ढीले पड़े हो तो बिल्कुल लूज ऐसे कि गिर जाएंगे। हाँ वादे कर रहा था वो तो, ये कैसे चाबी दे दो उसकी। हाँ ये अपनी भी कारखाने रखते हैं, लेकिन आपको देखें सही अंदर थ्रेड ही नहीं है उसके। लिया है पता नहीं है कहाँ है लेकिन तो कहते हैं ये बड़ा धंधा होगा।